ਵੀ ਵਨ ਜਸਿਸ ਵੀ ਵਨ ਜਸਿਸ ਮੇਜਸੀ ਟੂ ਰੇਟਿੰਗ ਵੀ ਵਨ ਜਸਿਸ ਜਸਿਸ ਵੀ ਵਨ ਜਸਿਸ ਮੇਜਸੀ ਟੂ ਰੇਟਿੰਗ ਵੀ ਵਨ ਜਸਿਸ ਮੇਜਸੀ ਟੂ ਰੇਟਿੰਗ ਵੀ ਵਨ ਜਸਿਸ ਲਾਡਿਨਿਟੇਟਰਸ ਆਫ ਚੇਂਜ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਯੂਥ ਨੂੰ ਕਾਲ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਸੀ ਅਤੇ ਸੈਂਕੜਿਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ 'ਚ ਨੌਜਵਾਨ ਪਹੁੰਚੇ ਆ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਹੈ ਇਨਸਾਫ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿਉਂ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਇੱਕ ਇੱਕ ਘੰਟੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ 16 16 ਰੇਪ ਰਜਿਸਟਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿਉਂ ਹਰ ਰੋਜ਼ 100 100 ਦੇ ਕਰੀਬ ਰੇਪ ਰਜਿਸਟਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿਉਂ ਰਾਮ ਰਹੀਮ ਵਰਗੇ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਘੁੰਮ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿਉਂ ਰੇਪੇ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਘੁੰਮ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿਉਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹੋ ਸਵਾਲ ਹੈ ਇਹੋ ਸਵਾਲ ਹੈ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਮਮਤਾ ਬੈਨਰਜੀ ਨਹੀਂ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ ਇਹੋ ਸਵਾਲ ਹੈ ਕਿਉਂ ਉੱਤਰਾਖੰਡ ਦਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂ ਇਹ ਲੋਕ ਅੱਜ ਵੀ ਬੇਸ਼ਰਮ ਹੋ ਕੇ ਖੜੇ ਹੈ ਕਿਉਂ ਇਹ ਲੋਕ ਅੱਜ ਵੀ ਵੋਟਾਂ ਲਈ ਹੜੇ ਹੈ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਰੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਬਚਾਣੀਆਂ ਅੱਜ ਉਹ ਭੈਣਾ ਵੀ ਉਹ ਲੋਕ ਵੀ ਡਾਕਟਰਸ ਵੀ ਅੱਜ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣ ਤੋਂ ਡਰ ਰਹੇ ਹੈ ਅੱਜ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਡਾਕਟਰਸ ਵੀ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਭੈਣਾ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਬੇਲਾ ਸਮਝਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਇਸ ਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਤੇ ਬੀਤਦੇ ਹੈ ਨਾ ਸਿਰਫ ਉਹ ਹੀ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਜੀ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਅੱਗੇ ਆਓ ਜਦ ਤੱਕ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਜ਼ਾਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਇਸ ਆਜ਼ਾਦੀ ਨੂੰ ਨਾ ਮਾਨੀਏ किस मार्केट में आया क्या आपका टेस्ट है क्या था हम किस मार्केट में आया और हम प्रोटेस्ट कर रहे हैं अगेंस्ट द आरजी का रेप केस एंड हम बस ये कहना चाहते हैं कि वी विल नॉट स्टॉप अंटिल द रेपिस्ट हैज बीन अरेस्टेड एंड वी विल नॉट स्टॉप अंटिल जस्टिस हैज बीन सर्व क्या कहना चाहोगे जो कैंडल मार्च निकाल रहा है आपकी तरफ से क्या कहना चाहोगे हमारे दिलों में बहुत ज़्यादा डाउट है और बहुत ज़्यादा रेज है बहुत सारा इमोशंस है जो हम एक लाइन में एक्सप्रेस नहीं कर सकते और मेरे हिसाब से जो भी कोलकाता का आर मेडिकल हॉस्पिटल में कॉलेज में हुआ है वो हम सब लड़कियाँ उस चीज़ को फील कर सकती हैं कि उसकी जगह हम भी हो सकती थी और ये सिर्फ बात कोलकाता की नहीं है अगर आज हम लुधियाना में पंजाब में ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं तो ये लास्ट तीन दिन की आप न्यूज़ रिपोर्ट्स देख लो आपको रेप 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 चौदह साल की बच्ची चार साल की बच्ची मेडिकल स्टूडेंट डॉक्टर्स किसी को नहीं बख्शा जा रहा बिल्कुल भी नहीं और लोग इसको कहीं ना कहीं पॉलिटिक पॉलिटिक्स से जोड़ रहे हैं एंड आई थिंक दैट इज़ वेरी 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 नॉन कि अगर हम आज वुमेन सेफ्टी की बात कर रहे हैं तो उसमें कुछ भी पॉलिटिकल नहीं है उसमें कुछ भी ऐसा नहीं है गवर्नमेंट हमेशा इस इन मुद्दों पे पॉलिटिकल कार्ड प्ले करती आई है बट दिस इज़ नॉट पॉलिटिकल दिस इज ह्यूमैनिटेरियन ये ह्यूमैनिटी का सवाल है ये औरतों की सेफ्टी का सवाल है ये हमारी सेफ्टी का सवाल है आई डोंट नो मतलब एक बच्चे से लेके एक एडल्ट तक एक बूढ़ी महिला तक कोई भी नहीं सेफ कोई भी नहीं से सो वी जस्ट वॉन्ट टू से सेफ्टी एक बेसिक ह्यूमन राइट है बिल्कुल बिल्कुल बेसिक अगर आप हमें वो नहीं दे सकते तो आई देश कहाँ जा रहा है यहां का क्या यहां की ग्रोथ हो रही है, क्या इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है ये शपथ ली हुई हो, होती है कि वो जान बचाएंगे उनकी जान खतरे में जिनको हम भगवान बोलते हैं डॉक्टर इज द मोस्ट नोबल प्रोफेशन उससे ऊपर कुछ भी नहीं है उससे ऊपर कुछ भी नहीं है और अगर आज उनकी ये हालत है तो आम इंसान की क्या हालत होगी और ये मामला के लिए डॉक्टर्स का है भी नहीं ये मामला है लड़कियों का चाहे वो बच्ची है चाहे वो जवान है चाहे वो एडल्ट है चाहे वो बूढ़ी है ये उनका मामला है वो डॉक्टर थी तो आप ये देखिए कि यहाँ पर दलित लड़की के साथ जो चीज होती है वो इतना वो आती ही नहीं है न्यूज में उसके बारे में हमें पता ही नहीं चलता ये मामला इसलिए इतना उछाला जा रहा है कि शी वॉज शी वॉज रेप्यूटेड मेडिकल स्टूडेंट जो कि एक अच्छी पोजिशन पर वहाँ पर पढ़ रही थी वहाँ पर इंटर्न थी बारह साल की पढ़ाई होती है डॉक्टर की बारह या तेरह साल की आई मे बी रॉन्ग है here, इससे भी ज्यादा ही होती होगी तब जाकर आप इंटर्नशिप करते हो ठीक है तब जाकर आप किन कंडीशन में इंटर्नशिप करते हो और उसके बाद भी आपको ये मिल रहा है नो no सेफ्टी बिल्कुल जीरो परसेंट सेफ्टी एंड जस्टिस ही नहीं मिल रहा तो ये जो लड़ाई है ये जुडिशियर सिस्टम के खिलाफ लड़ाई है ये किसी पॉलिटिक्स के लिए नहीं है किसी चीज़ के लिए नहीं है सो so, प्लीज इस सिस्टम को जैसे भी है जुडिशियर को जस्टिस मिला जाए और इसको प्लीज डिले ना किया जाए क्योंकि हम हमारे हम देश में देखते आए हैं कि जब जस्टिस की बात आती है तब सिर्फ और सिर्फ डिले ही मिलता है चाहे वो निर्भया केस हो सड़कों पर सड़कों पर उतरना पड़ता है सड़कों पर उतरना ही पड़ता है और उसके बाद भी हमें इस चीज की गारंटी नहीं होती कि जस्टिस मिलेगा या नहीं नहीं मिलेगा क्या करना है मेरा मेरे मेरे पास इस टाइम वर्ड्स नहीं है अगर हमें अगर ये चीज़ कोलकाता में हो रही है आई फील अभी ये तो रजिस्टर्ड केस है कि हाँ रिपोर्ट आई है कि हमें पता लगा कि ये केस है फैक्ट्स के हिसाब से हर 16 मिनट में हर 9 मिनट में एक रेप केस की के रिपोर्ट लिखी जाती है कई कही, कई केसेस तो लिखे भी नहीं जाते जिनका हमें पता भी नहीं होता एंड आई फील कि अगर हॉस्पिटल के अंदर एक जॉब है जो कि सबसे रेप्यूटेड जॉब है अगर एक हॉस्पिटल के अंदर एक लड़की अगर रेस्ट कर रही है और वो सेफ नहीं है तो आई फील की जो लोग तो सड़कों पर रहते हैं जो लड़कियाँ सड़कों पर रहती हैं जिनके पास घर नहीं होते हैं यहाँ कई लड़कियाँ जो घर पर भी रहती हैं वो भी सेफ नहीं है हमें अक्सर बोला जाता है कि तुम्हारे कपड़े तुम्हारी प्रॉब्लम है आई फील की दो तो साल की बच्ची का अगर उनके स्कूल ड्राइवर के उससे रेप हो सकता है या अस्सी साल की बूढ़ी औरत का रेप हो सकता है तो जिन्होंने पुरखा डाला होता है उनका रेप हो सकता है तो मेरे हिसाब से यहाँ पर कपड़े प्रॉब्लम नहीं है तुम्हारी सोच प्रॉब्लम नहीं है एग्जैली एग्जैक्टली माय यस एग्जैक्टली माय पॉइंट कि अगर घर पे ही बच्चा सेफ नहीं है या घर पे ही कोई औरत सेफ नहीं है तो मेरे को नहीं पता कि हम कहाँ पे भर रहे हैं अभी भी हम लोग यहाँ पे रैली निकाल रहे हैं एंड देयर आर सो मेनी पीपल जो अभी भी हंस रहे हैं देख के एंड ज्वाइन नहीं कर रहे हैं हमें मेरे हिसाब से उनकी ही ऐसी सोच है जो अपने दोस्तों को बताते हैं उनकी सोच ऐसी बनती है काफ़ी लोग हैं जो अभी जिनकी अभी भी सोच ऐसी है एंड आई फील बहुत गलत जा रहा है जहाँ पे भी जा रहा है एंड वी वांट जस्टिस हमें हम नहीं चाहते कि ये चीज़ और डिले हो क्योंकि ये हम इट्स जस्ट कि कोई किसी भी लड़के के साथ ये होता है ना तो ये हमारा खून खोलता है कि हमारा साथ हमारे साथ भी हो सकता है हम सेफ़ फील नहीं करते हम कहीं पे भी जाते हैं मेरे को अपने दोस्तों के साथ भी जाना होता है तो मेरे को हर हर सेकेंड अपने मम्मा को कॉल करना पड़ता है मम्मा मैं कॉलेज में हूँ मम्मा मैं क्लास से निकल गई मम्मा ये हो गया मम्मा वो हो गया आई डोंट वॉन्ट दैट अगर जिस दिन एक लड़की रात को सेफली घर से निकल पाई बिना टेंशन के उस दिन हमारा देश आज़ाद हुआ